जापान की एक लड़की एक दिन अचानक से गायब हो जाती है। उसके घर वाले उसको बहुत ढूंढने की कोशिश करते हैं, कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करते हैं, पर कुछ नहीं होता। तो एट लास्ट वो पुलिस में मिसिंग कंप्लेंट करा देते हैं। ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन पता चलता है कि वो लड़की लास्ट टाइम एक होटल में गई थी। फिर जो पुलिस वाले थे उन्होंने CCTV कैमरा चेक करा उस होटल का, और जो उन्हें दिखा उससे आप सबके होश उड़ जाएंगे। आप खुद ही उस CCTV फुटेज को देखिए। Dia berdua nih. Nah, dia datang nih. Dia sama ini cewek ini gitu kan. Dia masuk nih. Itu di ini keluar tuh 14 yang lalu. Dia keluar tuh, tapi keluarnya pas dia di situ dia ketahuan ya.